ਜੀ। ਨਮਸਕਾਰ, ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਇਸ ਬੁਲਟਨ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਹਾਂ ਹਰਜੀਤ ਸਿੰਘ। ਪਹਿਲਾਂ ਪੇਸ਼ ਨੇ ਚੋਣਵੀਆਂ ਖਬਰਾਂ। ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਨੇ ਦੇਸ਼ ਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ ਦੁਰਗਾ ਪੂਜਾ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ ਭਾਈਚਾਰਕ ਸਾਂਝ ਨਾਲ ਮਨਾਉਣ ਲਈ ਆਖਿਆ। ਸਮੁੱਚੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਪੂਰੀ ਧਾਰਮਿਕ ਸ਼ਰਧਾ ਅਤੇ ਆਸਥਾ ਨਾਲ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਦੁਰਗਾ ਪੂਜਾ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਵੱਲੋਂ ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਦੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਸ਼ੇਖ ਹਸੀਨਾ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ। ਦੋਹਾਂ ਵਿਚਾਲੇ 7 ਸਮਝੌਤਿਆਂ 'ਤੇ ਸਹੀ ਪਾਈ ਗਈ। ਰੱਖਿਆ ਮੰਤਰਾਲੇ ਵੱਲੋਂ ਜੰਗ ਦੌਰਾਨ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਣ ਵਾਲੇ ਫੌਜੀਆਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਜਾਣ ਵਾਲੀ ਮਾਲੀ ਮਦਦ 2 ਲੱਖ ਤੋਂ ਵਧਾ ਕੇ 8 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਕਰਨ ਦਾ ਫੈਸਲਾ। ਕੇਂਦਰੀ ਮੰਤਰੀ ਹਰਸਿਮਰਤ ਕੌਰ ਬਾਦਲ ਅਤੇ ਲੋਕ ਸਭਾ ਮੈਂਬਰ ਸੁਖਵੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਨੇ ਡੇਰਾ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਵਿਖੇ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਲਾਂਘੇ ਦੇ ਉਸਾਰੀ ਕੰਮਾਂ ਦਾ ਲਿਆ ਜਾਇਜ਼ਾ। ਹਰਸਿਮਰਤ ਨੇ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨਾਂ ਲਈ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਸ਼ਰਧਾਲੂਆਂ ਲਈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ $20 ਦਾ ਟੈਕਸ ਲਗਾਉਣ ਦੀ ਨਿਖੇਧੀ ਕੀਤੀ। ਭਾਰਤ ਅਤੇ ਦੱਖਣ ਅਫਰੀਕਾ ਵਿਚਾਲੇ ਪਹਿਲੇ ਕ੍ਰਿਕਟ ਟੈਸਟ ਮੈਚ ਦੇ 4 ਦਿਨ ਭਾਰਤ ਨੇ ਕੱਲ੍ਹ ਆਪਣੀ ਦੂਜੀ ਪਾਰੀ 4 ਖਿਡਾਰੀਆਂ ਪਿੱਛੇ 323 ਦੌੜਾਂ ਦੇ ਸਕੋਰ 'ਤੇ ਸਮਾਪਤ ਐਲਾਨ ਦਿੱਤੀ। ਦੱਖਣ ਅਫਰੀਕਾ ਨੂੰ ਜਿੱਤ ਲਈ 391 ਦੌੜਾਂ ਦਾ ਟੀਚਾ ਮਿਲਿਆ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਖਬਰਾਂ ਵਿਸਥਾਰ ਨਾਲ। ਦੁਰਗਾ ਪੂਜਾ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਸਮੇਤ ਸਮੁੱਚੇ ਭਾਰਤ ਵਿੱਚ ਪੂਰੀ ਧਾਰਮਿਕ ਸ਼ਰਧਾ ਅਤੇ ਆਸਥਾ ਨਾਲ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਨਰਾਤੇ ਖਤਮ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਛੋਟੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਕੇ ਕੰਜਕਾਂ ਪੂਜੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਜਿਹਾ ਕਰਨ ਨਾਲ ਮਾਂ ਦੁਰਗਾ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਏ। ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਰਾਮਨਾਥ ਕੋਵਿੰਦ ਨੇ ਇਸ ਮੌਕੇ ਦੇਸ਼ ਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ ਵਧਾਈ ਦਿੰਦਿਆਂ ਆਪਣੇ ਸੁਨੇਹੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਕਿ ਦੁਰਗਾ ਪੂਜਾ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ ਸੱਚਾਈ ਦੀ ਬੁਰਾਈ ਉੱਪਰ ਜਿੱਤ ਦਾ ਪ੍ਰਤੀਕ ਏ ਅਤੇ ਇਸ ਨਾਲ ਸੱਚਾਈ ਅਤੇ ਇਨਸਾਫ਼ ਵਿੱਚ ਭਰੋਸਾ ਹੋਰ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੁੰਦਾ ਏ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਭਰੋਸਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਮਾਨਦਾਰੀ, ਸੱਚਾਈ ਅਤੇ ਇਨਸਾਫ਼ ਦੇ ਰਸਤੇ 'ਤੇ ਚੱਲਣ ਦੀ ਪ੍ਰੇਰਣਾ ਦਿੰਦਾ ਏ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਜਿਹਾ ਕਰਨ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਵਿਕਾਸ ਸੰਬੰਧੀ ਲਾਭਾਂ ਨੂੰ ਸਮਾਜ ਦੇ ਲਤਾੜੇ ਹੋਏ ਵਰਗਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਵਿੱਚ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਨੇ ਦੇਸ਼ ਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਇਸ ਤਿਉਹਾਰ ਨੂੰ ਪੂਰੇ ਉਤਸ਼ਾਹ ਅਤੇ ਭਾਈਚਾਰਕ ਸਾਂਝ ਨਾਲ ਮਨਾਉਣ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਨੇ ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਦੀ ਆਪਣੀ ਹਮ ਅਹੁਦਾ ਸ਼ੇਖ ਹਸੀਨਾ ਨਾਲ ਨਵੀਂ ਦਿੱਲੀ ਵਿੱਚ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕੀਤੀ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਦੋਵੇਂ ਨੇਤਾਵਾਂ ਨੇ ਸਾਂਝੇ ਤੌਰ 'ਤੇ 3 ਦੁਵੱਲੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟਾਂ ਦਾ ਵੀਡੀਓ ਕਾਨਫਰੰਸਿੰਗ ਰਾਹੀਂ ਉਦਘਾਟਨ ਵੀ ਕੀਤਾ। ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਤੋਂ ਰਸੋਈ ਗੈਸ ਬਰਾਮਦ ਕਰਨ ਬਾਰੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਵੀ ਸ਼ਾਮਲ ਸੀ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ 2 ਹੋਰ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟਾਂ ਦਾ ਉਦਘਾਟਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਢਾਕਾ ਸਥਿਤ ਰਾਮਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਮਿਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਵਿਵੇਕਾਨੰਦ ਭਵਨ ਅਤੇ ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਭਾਰਤ ਕਿੱਤਾਮੁਖੀ ਹੁਨਰ ਵਿਕਾਸ ਸੰਸਥਾ ਵੀ ਸ਼ਾਮਲ ਏ। ਇਸ ਸੰਸਥਾ ਰਾਹੀਂ ਛੋਟੇ ਅਤੇ ਦਰਮਿਆਨੇ ਉਦਮੀਆਂ ਨੂੰ ਹੁਨਰ ਵਿਕਾਸ ਵਿੱਚ ਮਦਦ ਮਿਲੇਗੀ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਅਤੇ ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਦੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਸ਼ੇਖ ਹਸੀਨਾ ਨੇ ਦੁਵੱਲੇ ਮਾਮਲਿਆਂ 'ਤੇ ਇੱਕ ਮੀਟਿੰਗ ਵੀ ਕੀਤੀ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਭਾਰਤ ਅਤੇ ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਵਿਚਾਲੇ 7 ਵੱਖ-ਵੱਖ ਸਮਝੌਤਿਆਂ 'ਤੇ ਦਸਤਖਤ ਕੀਤੇ ਗਏ। ਇਹਨਾਂ ਸਮਝੌਤਿਆਂ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖਿਆ ਸਮਝੌਤਾ ਵੀ ਸ਼ਾਮਲ ਸੀ। ਸਮਝੌਤਿਆਂ ਮਗਰੋਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ LPG ਦਰਾਮਦ, ਕਿੱਤਾ ਸਿਖਲਾਈ ਅਤੇ ਸਮਾਜਿਕ ਸਹੂਲਤਾਂ ਸੰਬੰਧੀ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟਾਂ ਦਾ ਉਦਘਾਟਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟਾਂ ਦਾ ਸਾਂਝਾ ਮਕਸਦ ਦੋਵੇਂ ਮੁਲਕਾਂ ਦੇ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਦਸ਼ਾ ਸੁਧਾਰਨਾ ਹੈ। ਸ਼ੁਭੇੱਛਾ। ਮੁਝੇ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਕਿ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਸ਼ੇਖ ਹਸੀਨਾ ਜੀ ਕੇ ਸਾਥ 3 ਔਰ ਬਾਇਲੇਟਰਲ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟਸ ਕਾ ਉਦਘਾਟਨ ਕਰਨੇ ਕਾ ਅੱਜ ਮੁਝੇ ਫਿਰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਮੌਕਾ ਮਿਲਾ ਹੈ। ਆਪਣੇ ਬਿਆਨ ਵਿੱਚ ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਦੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਵਿਵੇਕਾਨੰਦ ਭਵਨ ਅਤੇ ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਭਾਰਤ ਕਿੱਤਾ ਹੁਨਰ ਵਿਕਾਸ ਸੰਸਥਾਨ ਲਈ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਮਾਲੀ ਇਮਦਾਦ ਲਈ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕੀਤਾ। ਰੱਖਿਆ ਮੰਤਰਾਲੇ ਨੇ ਭਾਰਤੀ ਫੌਜ ਦੀ ਚਿਰਕੋਣੀ ਮੰਗ ਨੂੰ ਮੰਨਦਿਆਂ ਯੁੱਧ ਦੌਰਾਨ ਸ਼ਹੀਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਫੌਜੀਆਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਜਾਣ ਵਾਲੀ ਮਾਲੀ ਸਹਾਇਤਾ 2 ਲੱਖ ਤੋਂ ਵਧਾ ਕੇ 8 ਲੱਖ ਕਰਨ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਏ। ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਰੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਰਾਜਨਾਥ ਸਿੰਘ ਨੇ ਸਿਧਾਂਤਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਇਸ ਫੈਸਲੇ ਨੂੰ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਏ। ਰੱਖਿਆ ਵਿਭਾਗ ਦੇ ਇੱਕ ਬੁਲਾਰੇ ਨੇ ਨਵੀਂ ਦਿੱਲੀ ਵਿੱਚ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਵੀਰਗਤੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਫੌਜੀਆਂ ਲਈ ਇਹ ਸਹਾਇਤਾ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੇ ਗਏ ਫੰਡਾਂ ਆਰਮੀ ਬੈਟਲ ਕੈਜੁਅਲਟੀ ਵੈਲਫੇਅਰ ਫੰਡਾਂ ਤਹਿਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਏ। ਹੁਣ ਤੱਕ ਇਸ ਫੰਡ ਤਹਿਤ ਯੁੱਧ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਸ਼ਹਾਦਤ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨ ਅਤੇ 60% ਜਾਂ ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਧ ਵਿਕਲਾਂਗਤਾ ਸਮੇਤ ਕੁਝ ਹੋਰ ਸ਼੍ਰੇਣੀਆਂ ਨੂੰ 2 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦੀ ਰਕਮ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਸੀ। ਇਹ ਸਹਾਇਤਾ
युद्ध विच शहीद होए सैनिकों नूं दित्ती जांदी परिवारक पेंशन, आर्मी ग्रुप बीमा तहत दित्ती जांदी वित्तीय सहायता, आर्मी भलाई फंड अते एक्स ग्रेशिया इमदाद तों इलावा है। पंजाब दे मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने कल चमकौर साहिब विखे दो यादगारी गेटां दा नींह पत्थर रख्या। श्री चमकौर साहिब च दसवीं पातशाही श्री गुरु गोबिंद सिंह जी के वड्डे साहबजादे बाबा अजीत सिंह ते बाबा जुझार सिंह दी याद विच इह गेट बनाए जाणगे। गुरु जी के दोवें पुत्र चमकौर साहिब की लड़ाई में शहीद हो गए सन। इस तो इलावा मुख्यमंत्री ने मोरिंडा विखे रेलवे लाइन पर बनने वाले अंडरब्रिज का भी नींह पत्थर रख्या। इस मौके समागम को संबोधन करदिया मुख्यमंत्री ने कहा कि उन्होंने सरकार वालों बेरोजगारों को नौकरियां देने लिए वड्डे पद्धर से उपराले किए जा रहे हैं। केंद्रीय फूड प्रोसैसिंग मंत्री हरसिमरत कौर बादल, लोक सभा मैंबर सुखबीर सिंह बादल और सबका मंत्री विक्रम सिंह मजीठिया ने डेरा बाबा नानक पहुँच के करतारपुर लांघे के उसारी कामों का जायजा लिया। इस समय उन्होंने हाईवे अथॉरिटी ऑफ इंडिया और पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के अधिकारी भी मौजूद सन। इन आगुआ ने भारत पाक सरहद से दूरबीन राही गुरद्वारा श्री करतारपुर साहब के दर्शन भी किए। बाद में एक पत्रकार सम्मेलन में संबोधन करदिया हरसिमरत कौर बादल ने करतारपुर लांघे लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का धन्यवाद किया। उन्हें पाकिस्तान वालों करतारपुर साहब के दर्शनों लिए जाने वाले श्रद्धालुओं से $20 का टैक्स लगाने की निखेधी करदिया कहा कि कोरीडोर खोलना और उसका निर्माण करवाना केंद्र सरकार के वस में सी, पर श्रद्धालुओं से इस तरीके टैक्स लगाने का फैसला वापस लेना पाकिस्तान के हाथ में है। उन्हें कहा कि भारत सरकार शुरू तो ही इस टैक्स का विरोध करती रही है और अगों भी इस संबंधी पाकिस्तान से दबाव बनाया जाएगा। हरसिमरत कौर बादल ने दसिया कि केंद्र सरकार वालों श्री गुरु नानक देव जी के 550 साल प्रकाश पुरब मौके देश भर तो पंजाब लई 26 विशेष रेलगड्डियां चलाईयां जाणगियां अते इस दे नाल नाल 1 नवंबर तो लैके 14 नवंबर तक दूरदर्शन चैनल ते सारियां भाषावां विच श्री गुरु नानक देव जी नाल संबंधित प्रोग्राम प्रसारित किए जाणगे। हरसिमरत कौर बादल ने करतारपुर कोरीडोर के निर्माण, बंदी सिखां दी रिहाई, सिखां नूं काली सूची चों कढ़न अते 84 दे सिख दंगियां दे दोषियों नूं सजावां दिवाउण लई प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अगवाई वाली सरकार के फैसलों अते यतनां दी शलाघा कीती। धन गुरु नानक पातशाह जी के 550 साल का प्रकाश पुरब जो साढ़े जीवन में आ रहा है, जलंधर तो लोक सभा देखते हुए इतने बन रही हुई चीजा गुरुद्वारा साहब करतारपुर साहब के दर्शन करके मैं आ भी दिस रहा कि उत्थे की कुछ काम होया है, क्योंकि उत्थे भी नींह पत्थर रखने का गुरु साहब ने उत्थे जान का मान रखा से। जलंधर तो लोक सभा मैंबर चौधरी संतोख सिंह ने कल कपूरथला चौंक में स्वच्छता ही सेवा प्रोग्राम का उद्घाटन किया। उन्होंने इस मौके सड़क के आले दुआले सफाई की लोगों को अपील की कि वह शहर को साफ रखने उन्होंने इस मुहिम में शामिल हो। सफाई और स्वच्छता से जोर देंदिया कहा कि प्रदूषण का मुद्दा अज सब तो वड्डा मुद्दा है और प्रदूषण कारण कई कीमती जाना भी जा रही ने। उन्हां कहा कि प्लास्टिक के बेतहाशा इस्तेमाल नाल हवा अते पानी का प्रदूषण लगातार वध रहा है, जिस नाल कई तरह दीयां बीमारियां पैदा हो रही ने। उन्हां कहा कि एक स्वच्छ ते हरिया भरिया भारत ही एक सेहतमंद भारत का आधार हो सकता है। उन्हां कहा कि पहले पातशाह गुरु नानक देव जी के 550वें प्रकाश पुरब के मद्देनज़र लोगों नूं अपना ध्यान समुचे पंजाब की स्वच्छता ते केंद्रित करना चाहिए है। उन्हें कहा कि साडा यह उद्देश होना चाहिए है कि सुल्तानपुर लोधी नूं जाण वाले हर रस्ते अते सड़क नूं स्वच्छ अते प्लास्टिक मुक्त बनाइए। पंजाब सरकार वालों सूबे नूं स्वच्छ अते हरा भरा बनाउण लई चुके गए कदमां बारे जानकारी दिंदिया चौधरी संतोख सिंह ने कहा कि सरकार ने हरेक पंचायत नूं अपने अपने पिंडां विच 550 बूटे लगाउण लई आख्या है। उन्हें कहा कि असीं सड़कां, स्कूलां, रेलवे स्टेशनां अते होरनां थावां नूं स्वच्छ अते स्मार्ट बनाउण लई वचनबद्ध हाँ। उन्हें नौजवानों अते स्कूलों के विद्यार्थियों को कहा कि वह स्वच्छता के अंबैसडर बनन अते अपने स्कूलों आले दुआले के खेतरां अते जनतक थावां नूं स्वच्छ रखने लई अगे आउण। मोहाली की CBI अदालत ने पंजाब सरकार की उस अपील नूं प्रवान कर लिया है जिस विच बरगाड़ी विच हुई बेअदबी की घटना की क्लोजर रिपोर्ट की प्रमाणित कापी मुहैया करने की मांग की गई सी। CBI के स्पैशल जज निरभौ सिंह ने सूबा सरकार वालों दाखिल की गई मुड़ विचार पटीशन नूं मंजूर करदिया कहा कि सरकार वालों दाखिल की गई पटीशन विच दिते गए कारणों के आधार पर यह पटीशन मंजूर की गई है। सरकार ने CBI वालों इस मामले विच
दाखिल की गई क्लोजर रिपोर्ट की प्रमाणित कापी मुहैया करवाने बारे एक पटीशन मोहाली के विशेष न्यायिक मैजिस्ट्रेट की अदालत में दाखिल की सी जिसनों खारिज कर दिता गया सी। सरकार ने इस फैसले विरुद्ध CBI की अदालत में मुड़ विचार पटीशन दाखिल की। सरकार ने पटीशन उन्होंने दस्तावेजों कापियां मुहैया करवाने की मांग भी की है जो CBI ने अपनी जांच दौरान हासिल किए सन। पंजाब के एडवोकेट जनरल अनुसार CBI अदालत ने विशेष न्यायिक मैजिस्ट्रेट को ये दस्तावेज सरकार को मुहैया करवाने के निर्देश भी दिए ने। आम आदमी पार्टी की पंजाब इकाई ने कैप्टन अमरिंदर सिंह की सरकार से दोष लगाया है कि वह पंजाब के सिंचाई महकमे में हुए करोड़ों रुपए के घोटाले के दोषियों को बचाने की कोशिश कर रही है। चंडीगढ़ तो जारी एक प्रैस बयान में पार्टी के पंजाब प्रधान और सांसद भगवंत मान ने कहा कि इस घोटाले में पंजाब की पिछली सरकार के कई सबका मंत्रियों अधिकारियों के शामिल होने की गल भी सामने आई सी। उन्हें कहा कि इस घोटाले के मुख दोषी वालों 17 अगस्त 2017 को विजिलेंस के अधिकारियों को दिए गए अपने बयान में उसने कई अकाली मंत्रियों उन्होंने निजी सहायकों और होरना के शामिल होने का खुलासा किया। उन्हें कहा कि पंजाब की कैप्टन अमरिंदर सिंह सरकार ने सूबे के लोगों नाल झूठे ते लुहावने वादे करके सत्ता हासिल की सी अते हुण 2.5 साल तो वध दा समां बीत जाण मगरों भी इस मामले में सरकार ने कोई ढुकवी कार्रवाई नहीं की है। श्री मुक्तसर साहब की डॉक्टर बलजीत कौर ने हुण तक 10,000 तो वध मरीजां दे अखां दे ऑपरेशन करके नवा रिकॉर्ड बनाया है। मुक्तसर साहब के सरकारी हस्पताल में तैनात अखां दी सर्जन डॉक्टर बलजीत कौर ने केंद्र सरकार के कौमी अन्नापन रोकथाम प्रोग्राम तहत बेमिसाल कारगुजारी दिखाई और इस प्रोग्राम तहत स्टेट पद्धर से सम्मान हासिल किया। उन्होंने कई मरीजों को अखां की रोशनी दी जो वह इस रंगली दुनिया का दीदार कर सकन। इन्ना ही नहीं डॉक्टर बलजीत कौर के यत्नों सदका सैकड़े लोगों ने मरण मगरों अपनियां अखां दान करने लोगों तो प्राण पत्र भी भरे और बाद अखां लोड़वंद लोगों के पा के डॉक्टर बलजीत कौर ने पुन खटिया। डॉक्टर बलजीत कौर मुक्तसर स्थित कुष्ठ आश्रम सुधार घर के स्कूलों आदि में जाके नेत्रदान करने लोगों को प्रेरते हैं, सौ पत्र फार्म भरवाते हैं। डॉक्टर बलजीत कौर नूं लोकी अखां दी सर्जन तो अलावा समाज सेवा लई भी जानते हैं, एक डॉक्टर वजों उन्हां ते बहुत भरोसा करते हैं। प्रसार भारती के मुक्तसर स्थित नुमाइंदे जसविंदर बिट्टा नाल गलबात करदिआं डॉक्टर बलजीत कौर ने समाज सेवा लई कीते जा रहे योगदान बारे दस्सिआ। कंट्रोल ऑफ ब्लाइंडनेस के तहत जिदे दौरान असी चिट्टे मोतिए दे ऑपरेशन फ्री करते हैं उस प्रोग्राम के तहत ही मैं काम किया है, जिस दौरान मेरे को महीने के तकरीबन 200 से 250 मरीज इतने चिट्टे मोतिए का ऑपरेशन करवाउण आउंदा है। तो जदों तो मेरी पोस्टिंग हुई है तकरीबन 10,000 लोग मेरे तो यह ऑपरेशन करवा चुके हैं। मुक्तसर जिले के डिप्टी कमिश्नर MK अरविंद कुमार ने डॉक्टर बलजीत कौर के यत्नों की सलाघा की, उन्होंने नाँ की सिफारिश सूबा पदरी अवार्ड लई भी करन दी गल कही। डॉक्टर मैडम ने एक नहीं है 100 लोगों नू इनके रोशनी वापस आने लई इतना बढ़िया काम किया है। इसके अलावा मैडम वालों हुण फॉर्म भी भरवा रही हैं सारे नू इनकरेज करके आई डोनेशन वास्ते, सो दैट किसी के लोड है तो उन्होंने इलाज करके उन्होंने दोबारा रोशनी आ सकती हूँ। हरियाणा कांग्रेस के सबका प्रधान अशोक तंवर ने पार्टी की मुढ़ली मैंबरशिप तो अस्तीफा दे दिता है। कांग्रेस प्रधान सोनिया गांधी नू भेजे गए अपने अस्तीफे विच उन्हां कहा कि कांग्रेस पार्टी अपने सियासी विरोधियों कारण नहीं बल्कि पार्टी विच अंदरूनी खिच तू कारण एक वड्डे संकट चों गुजर रही है। उन्हां कहा कि कांग्रेस के अणथक वर्करां की पार्टी विच कोई कीमत नहीं है और इंज जापदा है कि पार्टी पैसे अते दवा हेठ काम कर रही है। उन्हां कहा कि कांग्रेस अपने बुनियादी असूलों ते विचारधारा तो लांभे हो गई है जिस नाल पार्टी नूं वड्डा नुकसान हो रहा है। उन्होंने ये फैसला सोनिया गांधी की दिल्ली विचली रिहायश के बाहर अपने समर्थकों नाल रोस मुजहरा करन तों बाद लिया है। भारत ते दक्षण अफ्रीका विचाले लड़ी के पहले टैसट मैच के चौथे दिन कल भारत ने अपनी दूजी पारी 4 खिडारियों पिछे 323 दौड़ों से समाप्त ऐलान दी। भारत ने पहली पारी भी 7 खिडारियों पिछे 502 दौड़ों से समाप्त ऐलानी सी। उधर दक्षण अफ्रीका की टीम अपनी पहली पारी में 431 दौड़ा बना के आउट हुई सी। दक्षण अफ्रीका नूं अपनी दूजी पारी विच जित लई 391 दौड़ों का टीचा मिलिया है, अजे खेड का एक दिन होर बाकी है।
अपनी दूजी पारी विच दक्षण अफ्रीका का सलामी बल्लेबाज डीन एलगर दो दौड़ा बना के रविंदर जडेजा हथों आउट हो गया। चौथे दिन की खेड खत्म होने तक दक्षण अफ्रीका ने एक खिडारी पिछे 11 दौड़ा बनाईया सन। इस दे नाल ही खबरों का यह बुलेटिन खत्म होया। इजाजत दिओ, धन्यवाद।